तो हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में डीजे पिंटू प्रोफेशनल। देख सकते हैं आप, ये है और ये अपना न्यू सेटअप जो बना है, तो इसके बारे में आपको बताता हूँ फुल डिटेल। ये मैं इसका पास बनाई थी। ये बेस जो है 3.5 फीट का है और 1800 वाट के इसमें स्पीकर लगे हुए हैं जो अराउंड इंडिया 451 मॉडल नंबर इसके लगे हुए हैं। और पीछे का लुक दिखा दूँ, इधर कुछ इस प्रकार का है। तो इतना तगड़ा, इतना काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है इसका, बहुत ज़्यादा खतरनाक, बिल्कुल छाता हिला देता है। बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन, पंच प्लस सब चीज़ मिलेगा इसमें आपको, लॉन्ग थ्रो सब। और इसकी बात करें तो इसमें VRX मॉडल जो मॉडल है 500 वाट प्लस 500 वाट और 60 वाट की HF लगी हुई इसमें। इसका भी काफ़ी अच्छा रिस्पांस है और बिल्कुल तहलका का है, इसका एक प्रकार का तहलका, बहुत खतरनाक। ये अपना लोकेशन। तो आगे की जानकारी देंगे बड़े भैया हमारे, जो इस डीजे के मालिक हैं। गाइस बोलना है ना। हेलो गाइस, ये हमारा R1 मॉडल का बेस, जिसमें अराउंड इंडिया का 18 वाट स्पीकर लगा है। बोले तो बेस बहुत अच्छा आता है इसमें, सामने रहना मुश्किल है वाली बेस में। और बहुत छोटा साइज में बना है ये, 3.5 फीट। और इसका लॉन्ग थ्रो बहुत खतरनाक है, बहुत छोटा बना है 3.5 फीट का। और ये है DVS से गाड़ी लगा है अभी, इसमें 450 का HF मतलब 60 वाट और 500 वाट की स्पीकर लगा हुआ है। लोकल में है ये 500 वाट, ये 500 वाट है ना। और ये वाला बेस जो है अभी कवर लगने का है, अभी मात्र पन्नी मार के टेस्टिंग करे हैं। रुक ले अब। तो आइए इसका साउंड चेक सुनाते हैं आपको, फिर बताइएगा कैसा रिस्पॉन्स आता है। ये वाली बेस में ओनली 4 बेस है, अराउंड इंडिया का स्पीकर लगा है। और जिस किसी को भी चाहिए वाला बेस तो कांटेक्ट करें। प्राइस जानने के लिए भी आप कॉल कर सकते हैं। डीजे पिंटू प्रोफेशनल, इंस्टा है डीजे पिंटू ऑफिशियल, है ना। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।